संसद के शीतकालीन सत्र में लगातार विपक्षी सांसदों का निलंबन हो रहा है। लगातार दूसरे दिन ताबड़तोड़ सांसदों के निलंबन हुए। इस बीच मंगलवार को दिल्ली में इंडिया गठबंधन के नेताओं की चौथी मीटिंग हुई। इस मीटिंग में तय हुआ है कि आगामी 22 दिसंबर को इंडिया गठबंधन के नेता संयुक्त रूप से देश भर में आंदोलन करेंगे। जाहिर है कि संसद सुरक्षा चूक मामले में गृह मंत्री के बयान को लेकर विपक्षी सांसद लगातार हंगामा कर रहे हैं, जिससे शीतकालीन सत्र में लगातार सांसदों के निलंबन हो रहे हैं। मंगलवार को भी लोकसभा से 49 सांसदों के निलंबन हुए। अब तक इस सत्र में कुल 141 विपक्षी सांसदों के निलंबन हो चुके हैं।